जी, आपके लिए बहुत ही प्यारा शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा ना। सिर्फ आपके लिए बनाया है शायरी को, चलिए शायरी स्टार्ट करते हैं। नंदन जी, अपनी सांसों में महकता पाया है तुझे, कि अपनी सांसों में महकता पाया है तुझे, हर ख्वाब में अपने पास बुलाया है तुझे, अपने पास बुलाया है तुझे। भला हम क्यों ना करें याद आपको नंदन जी, कि क्यों ना हम याद करें आपको, जब खुदा ने हमारे लिए बनाया है तुझे, जब खुदा ने हमारे लिए बनाया है तुझे। आई लव यू नंदन जी, आई मिस यू बहुत सारा।